तो गाइस इंजन स्टार्ट करने से आवाज़ करता है, ची करके ज़ोर से आवाज़ होता है फैन बेल्ट का। तो आइए आपको दिखा देते हैं ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगा। जैसे कि ये फैन बेल्ट में अभी टाइट किए हैं और ये इसमें स्टार्ट करने से बहुत आवाज़ कर रहा था। तो मैं क्या किए, आवाज़ बंद होगी, आपको दिखा देते हैं। ये देखिए, ये अल्टरनेटर में ये एग्जिस्टिंग बोल्ट दिया हुआ है, एग्जिस्टिंग ब्रैकेट। तो ये एग्जिस्टिंग ब्रैकेट का आप पहले इसको ढीला कर लीजिएगा। इसको ढीला करके इसको टाइट करना है, ठीक है। इसको ढीला करके इसको टाइट करना है। टाइट करने से आपका फैन बेल्ट टाइट होगा, ठीक है। और इसको ढीला करके इसको टाइट करने से फैन बेल्ट ढीला होगा। तो आपको इसको टाइट करना है फैन बेल्ट टाइट करने के लिए, ये आवाज़ बंद करने के लिए। तो गाइस यही था मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब जरूर कर लेना।